बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर आयशा है और उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है जो मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ वो है प्रोडक्टिव कफ़ के बारे में, जिससे हम आम लफ्ज़ों में बलगमी खांसी या वेट कफ़ भी कह सकते हैं। तो इस टॉपिक में आपको बताऊँगी मैं कि किस तरीके से जो है वो वेट कफ़ को ट्रीट किया जा सकता है, क्या क्या वजूहात हो सकती हैं इसकी जिसकी वजह से जो है वो वेट कफ़ होती है। इसके अलावा क्या क्या सिम्टम्स इसमें आते हैं और कौन सी ऐसी मेडिसिन आप लेते हैं जिसकी वजह से आपकी खांसी जो है वो मज़ीद ख़राबी की तरफ चली जाती है। तो इन सब बातों को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं कफ़ के बारे में कि कफ़ होती क्या है। तो कफ़ एक ऐसा रिफ्लेक्स है या नेचुरल फिनोमेना है हमारी बॉडी का, जो जब प्रोड्यूस होता है जब कोई फॉरेन सब्सटेंस हमारी बॉडी में इंटर होता है, जैसे कि डस्ट हो गई, स्मोक हो गई या कोई भी इन्फेक्शियस मटेरियल इंटर होता है, तो उसकी जो है वो रिफ्लेक्स में कफ़ प्रोड्यूस होती है ताकि वो उस मटेरियल को कफ़ के ज़रिए हमारी बॉडी से एक्सपेल आउट कर सके, जैसे कि कोई भी फ्लूइड है या बलगम के ज़रिए जो है वो उसे निकाल सके। और वैसे तो बहुत सारी खांसी की टाइप्स हैं जिसमें एक प्रोडक्टिव कफ़ भी आती है, तो हम उसी को डिस्कस करेंगे आज। तो प्रोडक्टिव कफ़ एक ऐसी खांसी है जो खांसी के साथ साथ जिसमें बलगम प्रोड्यूस होता है, इसे म्यूकस या फ्लेम कहते हैं या स्प्यूटम कहते हैं। तो वो प्रोड्यूस होता है, तो उसके साथ जो है वो हमें खांसी होती है। तो इसको ट्रीट करने का सबसे पहला उसूल ये है कि हम जो भी मटेरियल या भी जो भी फ्लूइड है हमारे लंग्स में या हमारे एयरवेज़ में, हम उसको रिमूव करें, ना कि हम उसको सप्रेस कर दें। कफ सप्रेसेंट लेके उस खांसी को रोकना नहीं होता, उसमें खांसी को जो है वो ठीक करने के लिए हमें उस फ्लूइड को निकालना होता है अपनी बॉडी से, तो खांसी जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो इम्प्रूव हो जाती है। तो क्या क्या वजूहात हो सकती हैं प्रोडक्टिव कफ़ होने की। तो उसमें सबसे पहली वजह तो ये है कोई भी इन्फेक्शन की वजह से, रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन हो आपका या ठंड, नज़ला, ज़ुकाम, उसकी वजह से जो है वो खांसी हो सकती है। दूसरी वजह हो सकती है कोई जो है वो मेडिकल कंडीशन हो, अस्थमा हो किसी को, या फिर जो है ब्रोंकाइटिस हो, यानी आपके ब्रोंकाई में इन्फ्लेमेशन हो रही हो। इसके अलावा कंजस्टिव हार्ट फेलियर के अंदर जो है वो वेट प्रोडक्टिव कफ़ बहुत होती है। और इसमें क्या क्या अलामात ज़ाहिर होती हैं, उसमें सबसे पहले आ जाती है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, यानी कि आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, सांस का उखड़ना शुरू हो जाता है, क्रैकल लाइक साउंड प्रोड्यूस होता है। और इसके अलावा जो है वो खासकर अगर रात में हो तो इंसान की जो है वो स्लीप जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है बहुत बुरी तरीके से। इसकी ट्रीटमेंट जो है वो उसमें सबसे पहले जो दिया जाता है वो है एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो हमारे म्यूकस को लूज़ करता है और लंग्स से जो है वो उस म्यूकस को एक्सपेल आउट करने में हमारी मदद करता है, ताकि हमारी जो है वो खांसी इम्प्रूव हो सके। जिसमें एग्जांपल है गौफिनासिन के नाम से, अमोनिया, सेनेगा, आइपेकेक, ख्वाना। तो ये सारे होते हैं। इनकी ब्रांड मैं आपको बता देती हूँ क्या क्या एक्सपेक्टोरेंट जो है वो सिरप की फॉर्म में आते हैं। तो उनका नाम जो है वो एक वेंटोलिन सिरप आ जाता है, म्यूकोनाइल के नाम से आता है, म्यूसिनेक्स, इसके अलावा एस्कोरिल और डीकॉफ के नाम से जो है वो सिरप आते हैं। वो आप इसे प्रोडक्टिव कफ़ में जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, ताकि आप ये सिरप आपके म्यूकस को आसानी करेंगे लूज़ करने में, आपके लंग्स से, एयरवे से, और इजीली जो है वो म्यूकस रिमूव हो जाएगा। इसके अलावा ट्रीटमेंट नंबर 2 में जो यूज़ होता है उसका नाम है म्यूकोलाइटिक्स। तो म्यूकोलाइटिक्स क्या करता है, हमारा जो स्प्यूटम होता है उसको थिक करके, जो थिकी म्यूकस होता है उसको जो है वो थिन करके, ब्रेक आउट करके उस स्टिकी म्यूकस को हमारे लंग्स से या एयरवेज से जो है वो क्लियर करने में मदद करता है, ताकि इजीली जो है हमारी कफ़ भी इम्प्रूव हो सके और जो है वो आराम से म्यूकस जो है वो थिन होके, पतला होके एक्सपेल आउट हो सके। इसके अलावा स्यूडोफेड्रिन टैबलेट्स जो है वो भी इस्तेमाल होती हैं प्रोडक्टिव कफ़ में, जिनकी प्रॉपर्टी ये है कि वो नेज़ल डिकंजेस्टेंट होती हैं, मतलब नेज़ल कंजेशन जो होती है वो उनको इम्प्रूव करने और नेज़ल कंजेशन को रिमूव करने में हमारी हेल्प करती है। बट
ये हम पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है। ज़रा से नज़ले में सब लोग इस्तेमाल करने लगते हैं। एरिनेक और एरिनेक फोर्ट के नाम से ब्रांड है, जो मोस्टली जो है वो बहुत ज़्यादा परचेज़ होती है। तो लेकिन कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको बिल्कुल भी जो है वो एरिनेक या एरिनेक फोर्ट या इनकी कॉम्बिनेशन फिक्सेड डी या फिक्सेड के नाम से आती हैं, वो नहीं लेनी चाहिए। जिनमें ब्लड प्रेशर, जिनको ज़्यादा हो, हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़, या जिनको कोई हार्ट प्रॉब्लम हो, डायबिटीज़ के पेशेंट, या यूरिनरी रिटेंशन यानी कि पेशाब का रुकना, और उसके लिए जो है वो लोग जो डायूरेटिक इस्तेमाल करते हैं ताकि उनका जो है वो यूरिन पास आउट हो सके, मतलब ख़ुद से उन्हें यूरिन पास नहीं होता। या फिर हाइपरथायरॉयडिज़म के पेशेंट, उनको तो बिल्कुल भी स्यूडोफेड्रिन नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि उनके अंदर मज़ीद जो है वो ख़राबियाँ पैदा हो सकती हैं, मतलब रैपिड हार्ट बीट इसमें रिपोर्ट हुआ है। इसके अलावा एंग्जाइटी होने का ख़दशा होता है, इंसोम्निया और ड्राई माउथ। इसके अलावा चौथी ट्रीटमेंट जो है वो एंटीबायोटिक है। अगर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आपको खांसी हो रही है, प्रोडक्टिव कफ, तो उसमें जो है फिर एंटीबायोटिक डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। अच्छा, तो आपको क्या नहीं करना चाहिए अगर आपको बलगमी खांसी हो, तो आप किस चीज़ को अवॉइड करेंगे? सबसे पहले आपको कफ सप्रेसेंट नहीं लेना। कुछ शरबत या कुछ सिरप इस तरह के होते हैं जो आपकी खांसी को रोकने में हेल्प करते हैं, लेकिन आपकी खांसी किस वजह से हो रही है? आपकी खांसी के साथ आपको म्यूकस प्रोड्यूस हो रहा है। हमारा मकसद ये है उसकी ट्रीटमेंट में कि हम उस बलगम को या उस फ्लूइड को जो है वो स्टॉप करें, ना कि खांसी को स्टॉप करें। अगर आप कफ सप्रेसेंट ले लेंगे तो क्या होगा, आपकी खांसी मज़ीद ख़राब हो सकती है, और जो है वो म्यूकस मज़ीद जो है वो इंक्रीज़ बिल्डअप हो सकता है आपके लंग्स में, और मज़ीद जो है वो सीरियस इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। कौन कौन से कफ सप्रेसेंट होते हैं जो मोस्टली बाज़ार में सिरप के फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में या लोजेंजेस फॉर्म में जो है वो अवेलेबल होते हैं? उनके नाम हैं, एक फाइलोकोडीन है, एक डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन के नाम से होता है, कोडीन, डाईहाइड्रोकोडीन, पेंटॉक्सिलामीन, और इनके जो ब्रांड होते हैं जिनमें ये अवेलेबल होता है वो है हाइड्रोलिन सिरप। इसके अलावा कॉरेक्स डी के नाम से आता है, सैनकोस सिरप होता है, कोसोमेस सिरप होता है। तो इन सब में जो है मतलब ये कफ सप्रेसेंट होते हैं और इनको बिल्कुल भी प्रोडक्टिव कफ में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा कुछ कॉम्बिनेशन आती हैं कफ़ मिक्सचर की और कफ़ सप्रेसेंट की, एक्सपेक्टोरेंट के साथ होते हैं कुछ, और कुछ जो है वो उनमें कफ़ सप्रेसेंट भी यानी कि मेडिसिन ऐड होती हैं, तो वो कॉम्बिनेशन भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए प्रोडक्टिव कफ़ में। और जो बच्चे 6 साल से कम के होते हैं तो उनको तो कभी भी कफ़ मेडिसिन ख़ुद से नहीं देनी चाहिए। बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार है तो डॉक्टर से जो है वो प्रॉपर उसका इलाज होना चाहिए। खुद कफ़ सप्रेसेंट जो है वो हमेशा ड्राई कफ़ में देते हैं, सूखी खांसी जिसे कहते हैं। तो उसमें उसको उस खांसी की वजह यही होती है कि उसमें कोई म्यूकस वगैरह प्रोड्यूस नहीं होता। वो किसी भी वायरल इन्फेक्शन की वजह से या किसी एलर्जी की वजह से, कोई मेडिकेशन लेते होंगे आप, तो एसी इनहिबिटर्स जो होती हैं वो उनकी वजह से जो है वो कफ़ होती है, यानी खुश्क खांसी होती है, तो उसमें कफ़ सप्रेसेंट दी जाती है ताकि आपकी कफ़ सप्रेस हो सके। उसकी वजह से जो है वो मज़ीद आपकी लंग्स में प्रॉब्लम ना हो, खांसने की वजह से मतलब ब्रेकेज भी हो सकती है। इसके अलावा घर में बैठ के आप क्या किस तरह प्रिवेंट कर सकते हैं या क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं आप प्रोडक्टिव कफ़ के लिए, तो उसमें सबसे पहले आप स्टीम लें अच्छे तरीके से और कोशिश करें कि ख़ुद को जला नहीं दिएगा स्टीम में। बहुत ज़्यादा अच्छा अफेक्ट पड़ता है, आपकी जो है वो तमाम फ्लूइड जो है वो इजीली सिक्रेट आउट जो है वो हो जाएगा। इसके अलावा जिंजर टी का इस्तेमाल करें, अदरक की चाय बहुत अच्छी होती है, नेज़ल कंजेशन में बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इसके अलावा सिनेमन टी आती है, क्लोव टी आती है, जो जिंजर टी तो एस्थमा के पेशेंट को भी जो है वो रिकमेंड की जाती है। इसके अलावा हनी वाटर जो है वो सिप कर के पिएं, यानी कि 2 टीस्पून शहद के नीम गर्म पानी में लेके उसे पिएं, उससे भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है। ख़ासकर रात को सोते वक्त इसको यूज़ करें, आपका जो इरिटेशन होगी थ्रोट में वो भी ओवरकम होगी। और सबसे ज़रूरी बात ये कि अगर कोई छोटा बच्चा है जैसे कि 1 साल से कम की उम्र है तो उसको कभी भी शहद नहीं देना चाहिए। शहद क्यों नहीं देना चाहिए इसकी वजह मैं आपको बाद में बताऊँगी। इसके अलावा नमक के पानी से जो है वो गरारे करें, बहुत ही इफ़ेक्टिव और चीप मेथड है, और ये ड्राई और वेट कफ़ दोनों में जो है वो हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और एज़ अ फार्मासिस्ट मैं आपको एडवाइस देती चलूँ कि डॉक्टर को जो है वो कब आपको दिखाना है, जब आपका बच्चा 3 महीने से कम हो या 6 महीने से
भी कम हो और उसको खांसी मज़ीद ख़राब होती जा रही है, फ़ौरन डॉक्टर को दिखाएं। और आपको खांसी के साथ जो है वो फ़ीवर बढ़ रहा है, आपका 102 की तरफ चला गया, तो भी आपको डॉक्टर को दिखाना है। आपको सांस लेने में मसला हो रहा है, ख़ासकर रात में बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, फ़ौरन डॉक्टर से या फार्मासिस्ट से आप जो है वो एडवाइस लें। और कफ सप्रेसेंट को अवॉइड करें, बिल्कुल भी नहीं लें। और ना ही एंटीहिस्टामीन यानी कि फिक्सोफेनेडिन, फिक्सेड टैबलेट्स हो गई है, इनको जो है वो अवॉइड करें। आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट टॉपिक में आपके साथ मुलाकात होगी। और अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें। और अगर मेरा कंटेंट आपको अच्छा लगता है उस तो लाइक करें, कमेंट करें। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।